आप दिन भर में कुछ न कुछ खाते रहते हो। अरे कहना क्या चाहते हो? मेरा वो मतलब नहीं है। उसका नाक से गंध लेने से पता चल जाता है कि वो कितना टेस्टी है। पर आपको पता है कि आपका जो नाक है वो कितने प्रकार का गंध पहचान सकता है? फैक्ट नंबर 1, वैज्ञानिकों के अनुसार आपका नाक 1 खरब से अधिक गंधों का पहचान कर सकता है। नंबर 2, आपके खून का वजन आपके शरीर के 8% होता है। नंबर 3, एक व्यक्ति अपने पूरे जीवन काल में 25,000 गैलन लार का उत्पादन करता है, जिससे एक बड़ा स्विमिंग पूल भरा जा सकता है। नंबर 4, जब कोई व्यक्ति छींकता है उसकी छींक की गति 180 किलोमीटर प्रति घंटा होता है। नंबर 5, एक व्यक्ति के पैरों में 5 लाख पसीने का गंदगियां होते हैं। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बाय बाय टाटा।